सुबह का टाइम है, बहुत बारिश हो रही है, तो मैंने सोचा आप लोगों को बारिश इंजॉय करवाऊँ, दिखाऊँ कैसी है और कैसा वेदर हुआ है यहाँ का। बहुत अच्छा लग रहा है। अभी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। बहुत मज़े का है। तैयब के साथ जा रही हूँ, तैयब ड्राइव कर रहे हैं, तो मुझे थोड़ा इसके साथ डर भी लग रहा है, लेकिन कोई बात नहीं। मैं आपको भी वेदर दिखाती हूँ कैसा वेदर है यहाँ का। हम आपको बारिश एंजॉय करवा रहे हैं, आप हमारे साथ बारिश एंजॉय करें। ये देखिए बारिश का पानी सारा। लोग जा रहे हैं यहाँ पे। देखो बारिश का पानी कैसे जमा हुआ पड़ा अंदर ब्लॉक के। इंडस्ट्रियल साइड है, तो ये देखिए यहाँ पे लोग जा रहे हैं। और में से गुजर रही है। हम लोग बाहर सिर्फ इसीलिए आए हैं कि हम लोग आप लोगों को भी यहाँ का मौसम एंजॉय करवा सकें, दिखाएं कैसा मौसम है। बहुत अच्छा मौसम है, बारिश हो रही है हल्की हल्की, ज़्यादा नहीं है, और ये रात से है हल्की हल्की बारिश जो है। यहाँ पे ट्रैफिक हैवी जो है वो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे सारी इंडस्ट्रीज़ हैं इंटरवल साइड पे, तो ये हैवी ट्रैफिक है सारा यहाँ पे। ये देखें बारिश की वजह से लोगों को आना जाना बहुत मुश्किल हो रहा है। और एक और बड़ी बस आ रही है। लोग टूल प्लाज़ा क्रॉस कर रहे हैं। ये टूल प्लाज़ा है, देखें टूल प्लाज़ा क्रॉस कर रहे हैं अभी हम लोग। तो बारिश काफ़ी ज़्यादा हो गई है, अगर मैं आप लोगों को दिखा सकती हूँ तो बारिश जो है बहुत ज़्यादा होती जा रही है। गाड़ी आ रही है। मौसम देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अल्लाह करे खैर खैरियत से पहुंच जाए, खैर खैरियत से हम लोग वापस भी घर भी पहुंच जाएं। देखिए सो ये पौधे कितने अच्छे लग रहे हैं, धुल गए हैं, साफ़ हो गए हैं बारिश की वजह से। आओ
बारिश काफ़ी ज़्यादा हो गई है। ध्यान से, ये हमने क्रॉस किया है। ये भी कोई टेक्सटाइल है, देखें। से पहुँच जाए। इशारा देता है। अब किधर है? बारिश देखें आप लोग कितनी ज़्यादा हो रही है। रिवर्स क्यों ली है? घर नहीं जाना? अच्छा, तू जाना ना, आया कपड़ा मारी देखी। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अभी ये आई थिंक न्यू ओपन हो रहा है, ये अभी ओपन नहीं है, बंद है। बारिश एंजॉय करें आप लोग हमारे साथ। अब फिर हो देखा आप लोगों ने कितनी बारिश थी, बहुत पानी है बारिश का भाई। हाँ से अभी हम दोबारा टूल प्लाजा क्रॉस करें क्योंकि हम लोग घर वापस जा रहे हैं, तो इसके लिए हमने दोबारा टूल प्लाजा क्रॉस करना है। खुले नहीं है तुम्हारे पास? 50 हो गए। यहाँ का टूल प्लाजा जो है वो तकरीबन 50 रुपीज़ है, 50 नहीं है। ये ले।